हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू किटी स्कूल क्राफ्ट। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक बहुत ही इजी DIY जो आप लोग आसानी से घर पर बना सकते हैं। तो आज हम बनाएंगे कार्तिक पूर्णिमा के लिए बोट, वो भी कार्डबोर्ड से। क्राफ्ट को बनाने के लिए हमें चाहिए कार्डबोर्ड, ग्लू, सीजर, स्केल, डेकोरेटिव पेपर एंड सेलो टेप। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल and do not forget to press the bell icon to get latest update. Thank you for watching.